तो आज सुबह ही कुछ हो जाएगा, मैंने ऐसा नहीं सोचा था। मैं आया था यहाँ जल चढ़ाने और भाई हमारे मोटू भाई भी हमारे साथ आ गए, लेकिन इधर भी इनने कांड कर दिया। उसके बाद मैं मंदिर में पहुँचता हूँ और माता रानी को चढ़ाने लग जाता हूँ जल, क्योंकि भाई आजकल थोड़ी किस्मत खराबी चल रही है, क्योंकि आप लाइक सब्सक्राइब करते ही नहीं है। तो मैं चढ़ाता हूँ चामुंड भैया पे जल और उसके बाद सोचता हूँ कि घर जाके करना क्या है। तो घर आके ही मैं अपना लेक्चर लेने लग जाता हूँ, क्योंकि सेकंड बोर्ड के लिए मैं पढ़ रहा हूँ, जिसमें कि मैं मैथ का पेपर देने वाला हूँ और अब आना ही वाला है सेकंड बोर्ड। तो आपको दिखाता हूँ कि क्या डिफिकल्टी लेवल रहता है सेकंड बोर्ड का। उसके बाद मैं लेक्चर लेता हूँ पूरा अपना क्लास 11th के जेई का, जिसमें कि मैं पढ़ता हूँ सचिन सर से मैथ। और उसके बाद फिर मैं सोचता हूँ फिर से क्लास 10th का रिवीजन कर लिया जाए। तो उसके बाद फिर मैं ऋतिक मिश्रा जी की क्लास लेने लग जाता हूँ। फिर भाई बस आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ किसी नेक्स्ट में, बाय बाय।